Sanskriti Durgotsav is finally commencing its 67th year of celebrations. And this is the Anandamela food festival. So let's see, participants are just getting ready to showcase their lip-smacking dishes. Here we have fish rolls and kamrang and raja. Hekki fish fingers, chicken cutlet. Participants still getting ready. Bengali favorite. Mutton kebab. শারদীয়ার উষ্ণ অভিনন্দন। আমাদের প্রথম অনুষ্ঠান আনন্দ মেলা দিয়ে শুরু হবে। সকলকে তৈরি থাকতে বলেছি, অনুষ্ঠান শুরু হবে ঠিক 8টায়। সকলকে অনুরোধ করা হচ্ছে, আমাদের সমস্ত সদস্য সদস্যরা, যদি ওটা শুধু সদস্যদেরই অনুষ্ঠান, তারা প্রস্তুতি নিচ্ছে। যারা খাবার কিনতে চান তাদেরকে অনুরোধ করা হচ্ছে, ধীরে ধীরে মণ্ডপের কাছাকাছি থাকুন, কেন কোনো কোনো আকর্ষণীয় খাবার খুব বেশিক্ষণ পাওয়া যাবে বলে মনে হচ্ছে না। Most of the partisans have arrived. We have some first customers over here. Why don't you run?
ওনারই রসবঙ্গ, ওনারই রসবঙ্গ। ভিডিও উঠছে কিন্তু, দাঁড়া এক মিনিট। আজকের প্রোগ্রাম আপনাদের সব খাবার শেষ হয়ে যাবে এটাই আমি কামনা করি, এবং এটাই আমরা পরে আরো কিছু অনুষ্ঠান আমরা করতে পারবো। আজকের এই বিশেষ দিনে গত বছর থেকে আমরা সুভেনির রিলিজ করার দায়িত্ব যে নিয়েছি তার জন্য আমি জানাই সমস্ত সদস্যদের অসংখ্য ধন্যবাদ, কারণ তাদের কন্ট্রিবিউশন ছাড়া এই সুভেনির তৈরি করা সম্ভব হতো না। সুতরাং এনজয় আনন্দমেলা। শ্যামাদা কিছু বলবে তুমি? আমাদের শুভেচ্ছা রইল, আমাদের শুভেচ্ছা রইল তাদের জন্য, আমাদের সুমিরের জন্য যেসব আর্টিকেল এসেছে কিন্তু আরো আমি আশা করি আরো কিছু আনন্দমেলার ওপেনিং করবে সুদীপ্তাদি, অর্গানাইজার অফ আনন্দমেলা। সুদীপ্তাদি বলে দাও যে আনন্দমেলা শুরু হচ্ছে। সব হ্যালো, এর পঞ্চমী শারদীয় শুভেচ্ছা শুরু করছি। ধন্যবাদ সুদীপ্তা, গ্রেট গোয়িং। আপনারা সবাই যাওয়ার আগে সুভেনির কালেক্ট করে নেবেন অফিস থেকে, সুভেনির রেডি আছে। বোর্ডটা সামনের দিকে করে দাও, দুদিকে কি ও রেট লেখা ওই জন্য কি আছে স্টলে? গন্ধরাজ লেবু, না তোমার ঝালমুড়ি কোথায় আছে? সেদ্ধ চালের মুড়ি, এইটাকে একটু দেখাও, এই যে এইটা লিখেছি অনেক মেহনত করে, এইটাকে বলে আমায় বুড়ি, লোকের মুখে গেলে হয়ে যায় আমি চটপট ছুরি, কে বলে রে আমি কুড়ি ওহে মুসাই আমি হলাম সুস্বাদু পানি। ও হ্যাঁ,
মাস্টার শেফ আগে সব টেস্ট করে নিচ্ছে। এই ওটা তো ঠান্ডা হয়ে যাবে। কি এনেছো তুমি? বাহ বাহ দারুন। শেষ হয়ে যাচ্ছে, শেষ হয়ে যাচ্ছে। শালাকা, ফার্স্ট অল, ফার্স্ট অল, ইন্ট্রোডাক্টরি অফার।
হ্যাঁ এরপরে পাওয়া যাবে না, অল্পেতে স্বাদ মেটে না, এ স্বাদের ভাগ হবে না। প্যাকেজ প্যাকেজ ডিল, কুন্ডু কাকু একদম প্যাকেজ নিচ্ছে, রাইট প্যাকেজ। কটা দিয়েছ? তোমার হাতে, তোমার হাতে। You haven't put up any stall? Huh? Light sweet, একদম। খালি এই স্টলে গরম জিনিস সার্ভ হচ্ছে, গরম খাবার, গরম খাবার। খালি এই স্টলে গরম খাবার পাওয়া যাচ্ছে, একদম গরম গরম। থাকবে, রেখে দিও আমার জন্য। লিপি কিরম চলছে? কি প্রতীকদা এক্ষুনি আসলো? Few late comers still coming in, arriving.
প্রতীক দা কি এনেছো? আলু কাবলি, এটা দেখাও, ডিমের টেবিল আলু কাবলি দেখাও। Fantastic. তুমি কি এনেছো? দই বড়া। বাহ, দই বড়ার রেটটা দেখা যাচ্ছে না। গৌতম দা কি খাচ্ছ? ও তো দুটো কাকু আর দা পাশাপাশি হয়ে গেছে। হ্যাঁ খাচ্ছি। হ্যাঁ কিরম চলছে ফুচকা? স্কুল আছে না কালকে, যাওয়ার পরীক্ষা চল, যতটা মানে চালানো যায়, তারপরে তো আসতে হবেই। কিরম হচ্ছে, কিরম চলছে, ধান্দা আচ্ছা হ্যাঁ কি মন্দা হ্যাঁ সমাধি, ধান্দা কিরম চলছে, ভালো, সেল আউট সেল আউট। কাকিমা কিরম চলছে, ভালোই, নিয়েছো আমাদের স্টল থেকে? আমি আমার আওয়াজ তোমার বলে সাবনি রাস্তা দিয়ে আসছি।
শাওন্দি বিজনেস ছেড়ে আর কিচ্ছু তাকাবে না এখন। আমরাও আছি মানুষের এই যে দাঁড়িয়ে যাও সবাই খাওয়া খেয়ে জুস খেলে খাবার হজম হয়ে যাবে।
আচ্ছা ইয়ে লোকরা চলে গেছে बोलो बोलो दुर्गा माई की बोलो बोलो दुर्गा माई की बोलो बोलो दुर्गा माई की হ্যাঁ না এখনো খাইনি গো আসছি দেখা
Chairman is also here this time, Mr. Gautam Mukhopadhyay, he's here, and our one of the mentors, G.B. Banerjee, is also one of the past chairman. In fact, we can take talking about this. Radio Nasha. Hello. My name is Nando Dilal Kundu. Hi. Hi, Vishal. Yes, yes, I have to. Bilkul. Hey, hi, Radio Nasha. Yes. Okay. The bit English is fine, but. I'm very Hindi. हाँ देवी माँ प्रसन्न रहे आप लोग को पर आशीर्वाद उनका बना रहे पिछले 67 साल से यहाँ तो बहुत मीडियम क्लास बंगालियों का पूजा था जो बाहर से है फिर हम लोगों ने धीरे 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 करके ये पूजा बनाया पिछले 20 साल से ये पूजा था उससे पहले ये मीडियम और उससे पहले बोरीवली बाजार में छः चार परिवारों में से उसके बाद वो धीरे धीरे बढ़ गए वो बहुत बढ़ गए बैंड्रा चले गए हम लोग नहीं रहे एक ही चीज़ उसके बहुत खासियत है रेडियो नशा को मैं बताना चाहता हूँ ये जरूर बोलिएगा आपकी मर्जी है जिस चीज़ है ये कैसा पूजा है मुंबई शहर में जो 67 साल से है उसका कोई पुरानी चीज नहीं एक ही पूजा जिसमें से कोई अलग निकल के पूजा नहीं है और ये बंगालियों के लिए बहुत बड़ी खासियत है इकट्ठे नहीं रहे जरा पैसा हुआ नहीं क्या कुछ ये पूजा जोर करता हूँ कोई भी आदमी ऐसा नहीं कि एक आध किलोमीटर की दूरी में होता है 7, 8, 9, 10 किलोमीटर से आते हैं एक हमारे मेंबर वो कम 20 किलोमीटर अंधेरी से आते हैं मैं भी अंधेरी से आई हूँ पूजा के आप तो आएंगे तो आपका काम है ये मेंबर हैं देखिए हम बताते हैं क्या होता है जब पंजाबी लोग पहली बार आकर बोरीवली स्टेशन बोरीवली में जंगल सुबह एक ट्रेन आती थी दोपहर को जाती थी फिर दोपहर को आती थी शाम को जाती थी ये दो सर्विस तो यहाँ पे हमने आप जैसा बताया कि इकोनॉमिकली वीकर होता है वो बंगाली आ रहे थे तो उनके ही मन में जागा यार पूजा किया जाए तो उन्होंने 4-5 लोगों ने मिलकर कुछ 1-1 रुपये 2-2 रुपये 4-4 रुपये करके इकट्ठे किए स्टेशन के पास बैठ के सब्जी वाले से बाजार उसके बाद जब पूजा हुआ तो थोड़े बंगाली जो थे उनको अच्छा लगा तो उसमें फिर ये फिल्म वाले आ गए नाम उनका तब कुछ भी नहीं था नाम के बाद में जैसे नाम हुआ वो भाग गया लेकिन हम लोग यहीं रहे उसके बाद ये पूजा फिर धीरे धीरे बढ़ते गए लोग आते गए पढ़े लिखे लोग आते गए बोरीवली का सम्मान बढ़ गया बोरीवली स्टेशन पर गाड़ी जाती थी जब बोरी मिली के लोग आने लगे क्लास आ गया अपर मिडिल क्लास सर्विस क्लास यंग लोगों आपको मालूम है हिंदुस्तान में भी यंग लोग हैं आप तो खुद जानते हैं तो 65% लिया वो अब परिवार धीरे धीरे दिखे जिनको रहता बड़ा बड़ा मान रहा है ये वो फिल्म वाले आए ये वाले वो धीरे धीरे मिलने लगे पिछले 10 साल से ये पूजा काफ़ी स्तर से कई बात सोचते हम लोग जो हमारा बजट उससे 7-8 गुना बजट करते हैं और हंसी से वो कंट्रीब्यूट करते हैं और पूजा काफ़ी विख्यात है देश विदेश सब
हमारे बच्चे विदेश चले गए उनका भी कॉन्ट्रीब्यूशन है, वो भी आते हैं कभी कभी आते हैं हर साल की नहीं। तो इस प्रोग्राम में कौन सी अच्छी खास बात होती है? हम चार दिन तक लोगों को फिल्म में खाना खिलाते हैं, इन रेस्पेक्टिंग उनका साथ क्या है, एज क्या है, उनका धन कुछ नहीं देती, जैसे और जगह पास है पैसा है ये कुछ जो आएगा चार दिन इसके लिए बहुत आस्था है, जैसा आपको जो आता है वो प्रसाद मिलते हैं। और हमारा सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होता है उसमें जितना हमारा वो होता है हम बुलाते हैं लोकल आर्टिस्ट को ही बुलाते हैं, यानी कि फिर कलकत्ता वालों में लोकल आर्टिस्ट को बहुत प्रोत्साहन देते हैं स्पेशली बॉम्बे के यंग। अभी हमारे मेंबर लोग होते हैं ये खंडू साहब ये नाटक करते हैं बंगला होता है, उसके बाद एक नृत्य ड्रामा भी होता है बंगाली बहुत फेमस रविनाथ का है श्यामा करके वो छाव तो लोक नृत्य है अब वो चीज लोक नृत्य लोक नृत्य और ये जो नृत्य है ये हमारा कन्वेंशनल एक तीसरा क्या है इसके अलावा हम एक दिन ऑर्केस्ट्रा करते हैं हिंदी प्रोग्राम तो काफ़ी हिंदी भाषा एक दिन मिक्स करते हैं बंगाली और हिंदी चार पहले हमारा तीन दिन होता था अभी चार दिन अगर माँ का आशीर्वाद रहेगा हो सकता है पाँच दिन तक लेकिन यहाँ पर इसी पूजा में इसी क्लब रविंद्र जैन हेमलता उसके बाद कृष्णा मूर्ति हेमंत कुमार ये सब गाना गाते हैं बड़ा आशीर्वाद है उनका। इस साल भी ये हेमंत कुमार और मन्ना जी का जन्म शतवर्ष है उसके लिए हम लोग अलग से प्रोग्राम करते हैं सूर्य वर्चस्व बुला के एक दिन अष्टमी का दिन बारह बजे तक और आज तो ये खाने पीने का आज खाने वाला प्रोग्राम एक्चुअली काल से शुरू हो गया और आपका जो चार का सदस्य है उनको ड्रामा करेंगे जैसे डांस ड्रामा करेंगे अपना पैर गाना करेंगे बच्चे लोग सब डांस करेंगे ये सब मिल के कॉमन गेट टूगेदर बोलेंगे और एंटरटेनमेंट भी दो दिन क्लब वाले करेंगे दो दिन क्लब से बाहर वाले और दोपहर को अब आएंगे तो भोजन का जब जो उन्होंने बोला है प्रसाद रहता है उसमें ऐसे मतलब सिर्फ पूरा आप दोपहर को भरपेट भोजन करके जा सकते हैं खिचड़ी एक सब्जी पायसम रहता है चाटनी रहता है बैगन का साइड बैगनी बोलते हैं और मिठाई भी रहता है रसगुल्ला भी रहता है सबके लिए फ्री में ये प्रसाद उनके साथ ही मिलाया जाता है इसी का प्रसाद कार्रवाई को है मिठाई फल फल है जो सिंगल फ्रूट होता है वो काट के पांच तरीके का फल होता है और एक मिठाई होता है वो यहाँ मिलेगा इधर जो है यहाँ खाना मिलता है वो खाना और करीब करीब आप बता सकते हैं कि कितने लोग 5000 लोग 5000 से ज्यादा लोग खाए था रोज दिन में 2000 1000 1500 5 और 6000 के बीच में और सबसे बड़ी बात है यहाँ के जो पीछे गरीब लोग उनको बुला के बच्चों के स्कूल से बुला के इसलिए नहीं कि मतलब हमारे मेंबर लोग को तो ठीक है बट बाहर से बुलाती है बहुत बड़ा कार्यक्रम है आप पूरे बॉम्बे में जाइए अच्छा पूजा होता हमसे बहुत ज़्यादा बजट का पूजा होता है लेकिन बहुत कीर्तन चीज करते ही देते हैं थोड़े अच्छे दिखने वाले उनको बुला के खिलाते हैं हमारे यहाँ में यही इस क्लब का बहुत बड़ा खासियत है। इस टाइम हम लोग और भी दो प्रोग्राम अलग से लिए हैं एक है हम लोग को घर में जो कपड़ा रहता है यूज नहीं करते हैं बट यूजेबल कपड़ा है सबको वो बुला के इकट्ठा करके कोई एनजीओ को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अभी जो एडिशनल किया और एक मेडिकल कैंप भी हम कर सकते हैं उनका पूजा का दिन में जो लोग आएंगे फ्री में अपना सब टेस्ट कर पाएंगे ये भी रहेगा सारे श्रोता को संस्कृति की तरफ से मैं शारदीय का अभिनंदन ज़्यादा करता हूँ और हम बहुत खुशी हमारे ब्राह्मण में आए दुर्गा पूजा को देखने के लिए और खबर पहुँचाने के लिए क्या ये हमारा एक सात सौ साल का परंपरा जो हम आगे लेके जा रहे हैं और आगे बहुत सारे सपना है हमारा उसको कैसे पूरा कर रहे ये संस्कृति शिल्प और सारी
संस्कृति की तरफ से मैं आपको इसके जो टेक्स्ट और कंटेंट श्रोता तक पहुँचा सकते हैं कि हमारे परंपरा। बोलो दुर्गा माई की जय। रेट्रोफिट चैनल ना, दिस इज द रेट्रोफिट चैनल। कभी पता है आपने? मॉर्निंग शो कालिया पोर्ट से, सेवन टू टेन। मोर मैसेज फ्रॉम माय साइड, ए कॉम्प्लीमेंट हिस्ट्री मीडिया, बोथ द रेट्रोफिट चैनल्स वर डूइंग वंडरफुल जॉब एंड ब्रिंगिंग इट द होल वर्ल्ड। थैंक यू वेरी मच for you to capture whatever you have heard. This is a pen drive. পুরো প্যাকেজটা নিয়ে না, প্যাকেজ ডিল। চলাকা ইউ হ্যাড না। So this is the Sanskriti Durgotsav 67th year of celebrations at Shiv Seva Kendra grounds near Rajendra Nagar, Borivali West. So today is the first day. We have stalls over here, but there's only one sari stall which has started today. Wide varieties of sari,
sheendur available here. So there are ramps set up here specifically because we generally have this Durga Puja celebrations towards the end of the monsoons, and sometimes you have short deluges happening which spoils the entrance and makes it difficult for the visitors to walk around. So this ramp is pretty helpful, and it's there in place for the past few years or so, just helping the guests enter the podium. So here you have the idol. The food festival or Anandamela, which started around 7:30 to 8 p.m. is still in progress. You know, there's a famous saying that people eat to live, but Bengalis live to eat. So all lip-smacking delicacies which we have already demonstrated to you earlier.